देवी स्टडीड अबाउट एडियाबेटिक एंड आइसोथर्मल प्रोसेसेस, देयर इक्वेशंस एंड वर्क डन. हु विल टेल मी व्हाट इज द इक्वेशन ऑफ एन आइसोथर्मल प्रोसेस? गुड मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग. गुड मॉर्निंग. यस, गुड मॉर्निंग. व्हाट इज द इक्वेशन ऑफ एन आइसोथर्मल प्रोसेस? PV equals to constant. Yes, very good. And what is the equation of an adiabatic process? PV raised to power gamma equal to constant. Okay, now who will tell me what is the work done in an isothermal process? What is the work done during an isothermal process? Uska formula kya hai? 2.303 RT log V2 over V1. And what is the expression for work done during an adiabatic process? Yes, who will tell me what is the work done during an adiabatic process? R into T2 minus T2. Gamma minus 1. R into T1 minus T2 over gamma minus 1. It should be T1 minus T2 if you are using gamma minus 1 in the denominator. Because we had taken minus sign common. So you have to learn these expressions by heart because we are to use in numerical problems. Right? So after that, I am going to tell you two more forms of equation of an adiabatic process. Accordingly, whatever is given to you, you can use that equation there. Okay, we have this equation of adiabatic process. PV gamma is a constant. Okay, use PV is equal to RT for one mole of the gas. And if you use P is equal to RT by V here, RT by V, then R is also constant. Take it on the other side. PV gamma minus 1 is a constant. So if volume and temperature are given to you, then you can directly use this equation. This is also the equation of adiabatic process. Means if pressure volume are given, then you can use this equation. If temperature volume are given, you can use this equation. And if pressure temperature are given, then we can have one more equation. From here, if you put V equal to RT by P, again here, what do you get? P, RT by P raised to power gamma is a constant. So R raised to power gamma is another constant that goes on the other side. So you are left with T gamma P 1 minus gamma is a constant. This is another form of adiabatic process. So note down, these are also two forms. Sometimes we use these equations. If temperature and pressure are given, we can use the third one. If temperature volume are given, we can use the second one and so on. Okay, we need not apply the equation of gas always. Directly we can use this equation. Okay, so after this our next topic is reversible process. What is a reversible process? When a thermodynamic system, okay, moves from one state to another state, moves from initial state to final state after undergoing a series of changes, after undergoing a series of transformations, and then comes back to the original state. It goes from initial to final state and then comes back to the initial state again after undergoing a series of or sequence of changes. Then it is called a reversible process. Likh lijiye definition. What's a reversible process? It's a process in which a thermodynamic system
goes from initial to final state, goes from initial to final state, and then returns back to the initial state. The system first goes from initial to final state and then returns back to the initial state. After undergoing a sequence of changes, after undergoing a sequence of changes, after undergoing a sequence of changes. मैम एक बार रिपीट कर दो. इट्स अ प्रोसेस इन विच अ थर्मोडायनेमिक सिस्टम गोज फ्रॉम इनिशियल स्टेट टू फाइनल स्टेट एंड देन रिटर्न्स बैक टू द इनिशियल स्टेट आफ्टर अंडरगोइंग अ सीरीज ऑफ चेंजेस. अ सिस्टम गोज फ्रॉम इनिशियल स्टेट टू फाइनल स्टेट एंड देन रिटर्न्स बैक टू द इनिशियल स्टेट आफ्टर अंडरगोइंग अ सीक्वेंस ऑफ चेंजेस or after undergoing a series of energy transformations. Anything you can write accordingly. So that process will be called a reversible process. Can you give any example of reversible process? Reversible thermodynamic process? I give you one example, Carnot's heat engine. It's such a heat engine that undergoes a reversible process. Carnot's heat engine is not in our syllabus now in detail. Otherwise, we used to do. And this was a question worth 5 marks that explain Carnot cycle. What is the work done? Calculate that. So we used to do that earlier. But now this is not written in the syllabus. But I'll be telling you basics about a heat engine. Ek heat engine ke basics kya hote hain? So heat engine is a device that converts heat energy into useful mechanical work. Or simply you can say it's a device that converts heat energy into mechanical energy. Theek hai, likh lo definition, heat engine kya hota hai? Basically, what's a heat engine? It's a device that converts heat energy into useful mechanical work. Heat energy into useful mechanical work. A heat engine has 3 parts, source, sink, and working substance. Source, sink, and a working substance. Source kya hota hai? It is a reservoir at constant high temperature T1 such that any amount of heat can be taken from it without lowering its temperature. Source matlab ek infinite heat capacity ki reservoir that is at constant temperature T1, high temperature, and we can take any amount of heat from this reservoir but its temperature won't lower down. For example, ocean mein se ek bucket water aap nikal lo fir bhi uske level pe koi effect nahi padega. Isi tarah se source एक कॉन्स्टेंट हाई टेम्परेचर की रिजर्वायर है, हैविंग इनफाइनाइट थर्मल कैपेसिटी सच दैट एनी अमाउंट ऑफ हीट वी कैन एक्सट्रैक्ट फ्रॉम इट विदाउट चेंजिंग इट्स विदाउट लोअरिंग इट्स टेम्परेचर विदाउट कूलिंग इट डाउन. सो यू अंडरस्टूड व्हाट इज सोर्स? क्लियर है? एक एग्जाम्पल देती हूँ. रेफ्रिजरेटर आपका जिस रूम में पड़ा है, सपोज आप उसका रेफ्रिजरेटर का डोर ओपन कर दो, ठीक है, तो आपको क्या ठंड लगने लग जाएगी? समर्स में ऐसे होता है, फिर एसी की जरूरत ही ना पड़े अगर आपको ठंड लगने लग जाए रेफ्रिजरेटर का डोर ओपन करके. नहीं कोई फर्क पड़ेगा ना सोर्स के टेम्परेचर पे. तो इसका मतलब द रूम इन विच रेफ्रिजरेटर हैज बीन केप्ट, दैट इज सोर्स. ठीक है, चलिए नेक्स्ट है सिंक. सिंक क्या है? इट्स अगेन अ रिजर्वायर ऑफ इनफाइनाइट थर्मल कैपेसिटी बट at constant low temperature T2.
such that any amount of heat can be rejected into it, can be thrown into it without raising its temperature. अभी एक ऐसी रिजर्वायर है जिसमें हम जितनी मर्जी हीट उसमें हम डिलीवर कर दें पर उसका टेम्परेचर रेज नहीं होगा. ठीक है, दैट इज दैट रिजर्वायर इज कॉल्ड अ सिंक. फॉर एग्जाम्पल इंटीरियर ऑफ रेफ्रिजरेटर, दैट इज सिंक. ठीक है, अगर आप उसमें कोई गर्म चीज भी रख दोगे वो भी ठंडी हो जाएगी, तो उसमें आप अगर कोई हीट उसको दोगे तो वो भी उसको कंज्यूम कर लेगा. उसकी मतलब इनफाइनाइट थर्मल कैपेसिटी है, उसका टेम्परेचर हाई नहीं होगा. ऑलराइट, सो सिंक इज अ रिजर्वायर ऑफ इनफाइनाइट हीट कैपेसिटी एट कॉन्स्टेंट लो टेम्परेचर T2, मतलब कोल्ड रिजर्वायर कह सकते हो आप सिंक को और सोर्स को हॉट रिजर्वायर कह सकते हो. सच दैट एनी अमाउंट ऑफ हीट कैन बी इजेक्टेड इनटू इट विदाउट रेजिंग इट्स टेम्परेचर. Such that any amount of heat can be rejected into it without raising its temperature. ठीक है, तो ये होता है सिंक. वर्किंग सब्सटेंस इज द गैस. ठीक है, जिसकी जो वर्क परफॉर्म कर रहा है या जिसके ऊपर वर्क हो रहा है, जिसको हम कंप्रेस कर रहे हैं, एक्सपैंड कर रहे हैं, तो वो वर्किंग सब्सटेंस इज अ गैस ऑन विच वर्क इज डन और दैट डज द वर्क. वर्किंग सब्सटेंस इज अ गैस. फॉर एग्जाम्पल जैसे रेफ्रिजरेटर में फ्रियोन गैस यूज होती है, दैट इज वर्किंग सब्सटेंस. ठीक है, रेफ्रिजरेटर में जो फ्रियोन गैस यूज हो रही है, दैट इज अ वर्किंग सब्सटेंस. इज दैट क्लियर? तो ये तीन पार्ट्स होते हैं हीट इंजन के नेसेसरी. सो व्हाट हैपेंस, फर्स्ट ऑफ ऑल सोर्स गिव्स एन अमाउंट ऑफ हीट Q1 टू द वर्किंग सब्सटेंस. ये उसको कुछ हीट जो है उसमें से वर्किंग सब्सटेंस एक्सट्रैक्ट करता है, कन्वर्ट सम पार्ट ऑफ हीट इनटू यूजफुल वर्क एंड रिजेक्ट्स द स्पेंट हीट इनटू द सिंक. जितनी हीट बच गई अनयूज्ड उसको सिंक में ड्रॉप कर देता है. ठीक है, सो दिस इज द बेसिक वर्किंग ऑफ अ हीट इंजन. इज दैट क्लियर? ये बेसिक वर्किंग है हीट इंजन की. एक बार इसका फंक्शन देख लो एंड यू कैन राइट इन योर ओन वर्ड्स. ठीक है, हैव अ लुक एट दिस. सो Q1 अमाउंट ऑफ हीट इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम द सोर्स, सम वर्क इज परफॉर्म्ड आउट ऑफ इट एंड रिमेनिंग हीट रिजेक्टेड हीट इज थ्रोन इनटू द सिंक. So, what is a meaningful work done? See the direction of arrows. Q1 is equal to W plus Q2. So, how much work has been done here? Meaningful work is Q1 minus Q2. Heat taken in minus the heat thrown out. And efficiency of heat engine is given by 1 minus Q2 over Q1. Efficiency of a heat engine is given by the formula 1 minus Q2 over Q1. तो ये बस हम डिटेल में नहीं करेंगे हीट इंजन, अदरवाइज बहुत डिटेल था कार्नोट हीट इंजन का, तो उसको हम स्किप कर देते हैं. बेसिक आपको मैंने हीट इंजन बता दिया. रेफ्रिजरेटर इज ऑल्सो नॉट इन आवर सिलेबस. रेफ्रिजरेटर इज कॉल्ड अ हीट पंप. आप कह सकते हो इट्स अ हीट इंजन ऑपरेटिंग इन रिवर्स मैनर. उसमें सिंक में से हीट निकालते हैं, वर्किंग सब्सटेंस के ऊपर करते हैं और रिजेक्टेड अमाउंट ऑफ हीट सोर्स में डालते हैं, दैट इज ऑलरेडी एट अ हाई टेम्परेचर. तो मैंने आपको बताया इंटीरियर ऑफ रेफ्रिजरेटर इज द सिंक, वो पहले से ही कोल्ड है, उसी में से और हीट एक्सट्रैक्ट करते हैं. कंप्रेसर डज द वर्क विद द हेल्प ऑफ पावर सप्लाई. और उसके बाद क्या होता है, जो स्पेंट हीट होती है वो रूम में इजेक्ट होती है, जिस रूम में रेफ्रिजरेटर रखा है. यू कैन फील दैट हीट एट द बैक ऑफ रेफ्रिजरेटर थ्रू द रेडिएटर. तो वो हीटेड अप होता है क्योंकि ये जो सोर्स को जो हीट मिल रही है उसके थ्रू मिल रही है. तो वो जो फ्रिज के अंदर ऑब्जेक्ट्स रखी है उनको और कूल कर देते हैं, सिंक में से और हीट निकाल ली जाती. ठीक है, तो रेफ्रिजरेटर इज अ हीट इंजन वर्किंग इन द ऑपोजिट मैनर. इसका बिल्कुल एरोस की डायरेक्शन ऑपोजिट कर दोगे तो हीट इंजन वो रेफ्रिजरेटर बन जाएगा, ऑल्सो कॉल्ड हीट पंप.
ठीक है चलो पर उसको हम नहीं करते हैं, दैट इज नॉट इन द सिलेबस. आफ्टर जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, वी हैव सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, एंड एक्चुअली रेफ्रिजरेटर वर्क्स ऑन दैट प्रिंसिपल. क्योंकि आपको ये बहुत स्ट्रेंज लगा होगा कि कैसे हीट जो है वो लो टू हाई टेम्परेचर पे जा रही है, रेफ्रिजरेटर के अंदर से हीट निकाल निकाल के हम बाहर फेंक रहे हैं. ठीक है, लो टेम्परेचर टू कोल्ड टेम्परेचर कैसे हीट ट्रांसफॉर्म हो रही है, बट दैट इज नॉट सरप्राइजिंग, इट इज बीइंग डन विद द हेल्प ऑफ सम वर्क. विदाउट एनी एक्सटर्नल एजेंट दिस इज नॉट पॉसिबल. सो दिस इज अबाउट सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स ओनली. सो रेफ्रिजरेटर वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स. लेट अस स्टेट इट. सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, सबसे पहले है केल्विन स्टेटमेंट. देर आर टू स्टेटमेंट्स एक्चुअली. देर वर डिफरेंट पीपल हु गेव डिफरेंट स्टेटमेंट्स अबाउट सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स. तो सबसे पहले केल्विन स्टेटमेंट, यही इसी के बारे में. इट इज इम्पॉसिबल फॉर अ सेल्फ एक्टिंग मशीन अनएडेड बाय एन एक्सटर्नल एजेंसी टू ट्रांसफर हीट फ्रॉम अ बॉडी एट अ लो टेम्परेचर टू अ बॉडी एट अ हाई टेम्परेचर. मतलब एक एक्सटर्नल एजेंट के हेल्प के विदाउट ये पॉसिबल नहीं है. हीट ऑटोमेटिकली फ्लोज फ्रॉम हाई टेम्परेचर टू लोअर टेम्परेचर रीजन, बट इफ यू वॉन्ट टू डू द रिवर्स वी नीड द हेल्प ऑफ सम एक्सटर्नल एजेंट. फॉर एग्जाम्पल इन केस ऑफ रेफ्रिजरेटर वी नीड द हेल्प ऑफ अ कंप्रेसर दैट इज फर्दर रिक्वायरिंग पावर सप्लाई. तो विदाउट कंज्यूमिंग पावर सप्लाई रेफ्रिजरेटर ऐसे नहीं कर सकते. ठीक है, तो दिस इज केल्विन स्टेटमेंट ऑफ सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, लिख लीजिए इसको. और एक्चुअली इसी के ऊपर बेस्ड है रेफ्रिजरेटर की वर्किंग. सो राइट डाउन द स्टेटमेंट, इट इज इम्पॉसिबल फॉर अ सेल्फ एक्टिंग मशीन अनएडेड बाय एनी एक्सटर्नल एजेंसी unaided by any external agency to transfer external agency to transfer heat from a body at a low temperature to transfer heat from a body at a low temperature to the body at a high temperature. To transfer heat from body at a low temperature to that at a high temperature without any external agency. Without any external agent or agency. Okay? Second statement is given by Clausius. Clausius statement. अब क्लॉजियस ने क्या कहा कि इट इज इम्पॉसिबल टू ऑब्टेन यूजफुल वर्क फ्रॉम अ बॉडी बाय कूलिंग इट टू अ टेम्परेचर लेस देन कोल्डेस्ट ऑफ इट्स सराउंडिंग्स. ठीक है, उसने ये बोला कि जैसे किसी भी ऑब्जेक्ट से अभी हमने वर्क ऑब्टेन करना है तो कोल्डेस्ट ऑफ सराउंडिंग्स नहीं होनी चाहिए. मतलब कि एक सिंक होना चाहिए, एक बॉडी उससे कम टेम्परेचर की भी होनी चाहिए. ठीक है, सो व्हाट इज क्लॉजियस स्टेटमेंट, लिखिए क्लॉजियस स्टेटमेंट. इट इज इम्पॉसिबल टू ऑब्टेन ओके तो क्लॉजियस स्टेटमेंट लिख लिया आपने. इट इज इम्पॉसिबल टू ऑब्टेन वर्क फ्रॉम अ बॉडी. यस जतिन, वो टाइमिंग थोड़ा चेंज कर देते हैं किसके टेस्ट के 4 to 4:45. हाँ चलो वो हम देख लेंगे, कोई बात नहीं, वी विल टॉक अबाउट इट.
चलिए, इट इज इम्पॉसिबल टू ऑब्टेन यूजफुल वर्क फ्रॉम अ बॉडी. इट्स इम्पॉसिबल टू ऑब्टेन यूजफुल वर्क फ्रॉम अ बॉडी बाय कूलिंग इट टू अ टेम्परेचर. इट्स इम्पॉसिबल टू ऑब्टेन यूजफुल वर्क फ्रॉम अ बॉडी बाय कूलिंग इट टू अ टेम्परेचर लोअर दैन द कोल्डेस्ट ऑफ इट्स सराउंडिंग्स. By cooling a temperature body to a temperature lower than the coldest of its surroundings. मतलब जब तक एक सिंक नहीं होगा हम यूजफुल वर्क ऑब्टेन नहीं कर सकते. एक सिंक जरूर होना चाहिए. ये नहीं कि एक ही आपके पास सोर्स ही है उसी से वर्क आप ऑब्टेन कर लो, ऐसे नहीं होगा. कम से कम उससे कम टेम्परेचर की एक बॉडी होनी चाहिए, सिंक होना चाहिए जिसमें आप बाकी की हीट रिजेक्ट कर सको. नहीं तो वही हीट दोबारा से आपकी एटमोसफियर से एंटर कर जाएगी, फिर से वही बात हो जाएगी, तो आप वर्क ऑब्टेन नहीं कर पाओ. दिस इज द मीनिंग ऑफ सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स. बाकी रेफ्रिजरेटर की बेसिक वर्किंग से आपको आइडिया हो ही गया कि हम लो से हाई टेम्परेचर हीट एक्सट्रैक्ट करने के लिए हमें कंप्रेसर की हेल्प होगी, पावर सप्लाई की हेल्प चाहिए. सेल्फ एक्टिंग मशीन कांट ट्रांसफर हीट फ्रॉम बॉडी एट अ लो टेम्परेचर टू बॉडी एट अ हाई टेम्परेचर. ठीक है, हाई टू लो तो ऑटोमेटिकली हीट फ्लो करती है, बट लो टू हाई के लिए आपको एक्सटर्नल एजेंट की हेल्प चाहिए. सो दिस इज द मीनिंग ऑफ सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स. आई होप दैट मीनिंग इज क्लियर टू यू. सभी को क्लियर है? कोई डाउट है तो यू कैन आस्क. चलिए, सो थर्मोडायनेमिक्स का नेक्स्ट टॉपिक है रिवर्सिबल एंड इरिवर्सिबल प्रोसेसेस. इरिवर्सिबल में बस आप ये कहना कि सिस्टम डज नॉट रिटर्न बैक टू द इनिशियल स्टेट. ठीक है, व्हेन द सिस्टम मूव्स फ्रॉम इनिशियल टू फाइनल स्टेट आफ्टर अंडरगोइंग अ सीरीज ऑफ चेंजेस इट डजंट रिटर्न बैक टू द इनिशियल स्टेट, दैट इज कॉल्ड इरिवर्सिबल प्रोसेस. सो वो मोस्ट ऑफ द प्रोसेसेस आर इरिवर्सिबल ओनली. ठीक है, चलिए अब हम थर्ड पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं. हीट हो गया, थर्मोडायनेमिक्स हो गया, नाउ आवर थर्ड पार्ट इज दैट हीट ट्रांसफर. ठीक है, सो लास्ट पार्ट ऑफ दिस यूनिट, थर्ड चैप्टर ऑफ दिस यूनिट, हीट ट्रांसफर. देर आर थ्री मोड्स ऑफ हीट ट्रांसफर, यू नो, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन. Conduction, convection, radiation. ठीक है, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, ये आपने नाइन्थ नाइन्थ में पढ़ा भी हुआ है. सो व्हाट आर थ्री मोड्स ऑफ हीट ट्रांसफर. फॉर एग्जाम्पल, मैं टीचर हूं, मैं स्टूडेंट्स को कॉपी डिस्ट्रीब्यूट कर रही हूँ, राइट. सो इन कंडक्शन मोड व्हाट विल हैपन, यू आर सिटिंग देयर. ठीक है, मैं एक बच्चे को फर्स्ट बेंच वाले को कॉपी दे देती हूँ, ही विल हैंड ओवर टू द सेकंड, देन ही विल हैंड ओवर टू द थर्ड, एंड देन ही विल हैंड ओवर टू द लास्ट बेंचर. सपोज मैंने लास्ट बेंच पे जो स्टूडेंट है उसको कॉपी देनी थी, तो आई कम्युनिकेटेड दिस वे. सो एनर्जी इज हैंडेड ओवर, एनर्जी इज ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस विदाउट एक्चुअल मूवमेंट ऑफ द स्टूडेंट्स. Without actual movement of particles of the medium, this mode of heat transfer is called conduction. Very simple example is when you place a spoon in a hot cup of tea. The spoon also gets heated up after some time. So, वो जो heat उस तक गई है, transfer हुई है, slowly the other end also becomes hot. So, वो जो heat transfer हो रही है, that is without actual movement of particles of the medium. But heat is energy is transferred from on and on. From one particle to another and then to neighbors, then to next neighbors and so on. So this mode of heat transfer is called conduction mode. Convection mode kya hai? I am sitting here. One by one you people come, you get up from your seat and collect your copy and then sit back. So ye convection hai. Actual movement of particles of the medium will be there. For example, when we boil water. तो वो जो बॉटम पे पार्टिकल्स हैं वो हीट रिसीव करके ऊपर जाते रहेंगे.
ठीक है, कोल्ड पार्टिकल्स नीचे आते रहेंगे, दिस वे कन्वेक्शन करंट्स विल बी सेट अप इन द बॉइलिंग वाटर. सो दिस इज कॉल्ड कन्वेक्शन दैट हैपन्स विद एक्चुअल मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम. रेडिएशन मोड में क्या है कि मैं आपको कॉपीज कैच करवाऊंगी यहां से, ठीक है. सो दिस इज द मोड ऑफ हीट ट्रांसफर इन विच द एनर्जी इज ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस डायरेक्टली इन द फॉर्म ऑफ रेडिएशन विदाउट हीटिंग द इंटरवेनिंग मीडियम. तो इन बिटवीन जो बच्चे हैं उनको मैं डिस्टर्ब नहीं कर रही, मैं सीधा आपको एनर्जी दे रही हूँ. फॉर एग्जाम्पल वी आर गेटिंग हीट फ्रॉम द सन. तो सन जो रेडिएशन की फॉर्म में अर्थ पे हीट भेज रहा है वो कौन सा मोड ऑफ हीट ट्रांसफर है? रेडिएशन मोड ऑफ हीट ट्रांसफर, ठीक है. सो जस्ट इसकी रिकैप्चुलेशन ही है आपके सिलेबस में. अगर आप देखो कंडक्शन कन्वेक्शन रेडिएशन रिकैप्चुलेशन ओनली, ये कंसेप्ट रिकॉल ही रिक्वायर्ड है इसमें. तो लिख लीजिए डेफिनेशन कंडक्शन. व्हाट इज कंडक्शन? इट्स द मोड ऑफ हीट ट्रांसफर इन विच इट्स अ मोड ऑफ हीट ट्रांसफर इन विच एनर्जी इज ट्रांसफर्ड. कौन सी एनर्जी? हीट एनर्जी. एनर्जी इज ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. एनर्जी इज ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस विदाउट एक्चुअल मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम. विदाउट एक्चुअल मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम. एग्जाम्पल अ स्पून डिप्ड इन हॉट टी becomes hot after some time. A spoon dipped in hot cup of tea becomes hot after some time. या फिर एक आपके पास मेटालिक स्केल है, आप उसके एक एंड को हीट करना स्टार्ट करते हो, आफ्टर सम टाइम द सेकेंड एंड ऑल्सो गेट्स हीटेड अप. वाई? बिकॉज ऑफ कंडक्शन. कंडक्शन से हीट मूव करती है, एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक धीरे धीरे हीट ट्रांसफर कर जाएगी, ठीक है. बट पार्टिकल्स वही रहेंगे, अपने प्लेस पे ही रहेंगे, बस वो एनर्जी आगे आगे हैंड ओवर करते जाएंगे. लाइक यू हैंडेड ओवर द कॉपी टू द नेक्स्ट पर्सन. नेक्स्ट है कन्वेक्शन. कन्वेक्शन दिस इज अ मोड ऑफ हीट ट्रांसफर इन विच एनर्जी इज ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस विद एक्चुअल मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम, ठीक है. इट इज द मोड ऑफ हीट ट्रांसफर इन विच Energy is transferred from one place to another place with actual movement of particles of the medium. तो बहुत सारे एग्जाम्पल आपने इसके किए थे, कन्वेक्शन के, boiling of water, ठीक है, working of AC, working of blower, ठीक है, लैंड ब्रीज, सी ब्रीज, दीज वर ऑल द एग्जाम्पल्स ऑफ कन्वेक्शन. ठीक है, ये सभी कन्वेक्शन के एग्जाम्पल थे. एंड इन विच मोड ऑफ हीट ट्रांसफर ग्रेविटी प्लेज एन इंपॉर्टेंट रोल, कौन बताएगा? यस काव्य. मैम एक बार कन्वेक्शन की डेफिनेशन रिपीट कर दो. दिस इज द मोड ऑफ हीट ट्रांसफर इन विच एनर्जी इज ट्रांसफर्ड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस विद एक्चुअल मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम. बस विदाउट की जगह विद कर लेना, विद एक्चुअल मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स ऑफ द मीडियम. Okay, so I was asking out of these three modes of heat transfer, in which mode gravity plays an important role? Can you think about it? Kis case mein gravity important hai? Kaun batayega? Ye teenon jo hai, maine aapko bataye processes. In which mode of heat transfer gravity plays an important role? Yes, Riddhi. I have not muted you. Yes. Ma'am, radiation
कन्वेक्शन, कन्वेक्शन में देखो ना सारी गेम कन्वेक्शन करंट जो सेटअप होते हैं, सबसे पहले बॉटम पे जो पार्टिकल्स हैं वो हीट लेते हैं. हॉट पार्टिकल्स बीइंग लाइटर दे राइज अप, कोल्डर पार्टिकल्स दे सिंक डाउन टू टेक द प्लेस. दे गेट हीटेड अप अगेन दे राइज एंड कोल्ड पार्टिकल्स कम डाउन. सो दिस वे होल ऑफ द वॉटर, बल्क ऑफ द वॉटर गेट्स हीटेड अप आफ्टर सम टाइम एंड सम काइंड ऑफ कन्वेक्शन करंट्स आर प्रोड्यूस्ड. Same thing happens in case of AC, blower, land breeze, sea breeze also. ठीक है, तो यहाँ पे ग्रेविटी वेट का ही तो रोल है सारा. जो लाइटर पार्टिकल ऊपर जा रहे हैं, कोल्डर पार्टिकल नीचे आ रहे हैं, अपने वेट की वजह से आ रहे हैं ना. तो हेयर ग्रेविटी इज प्लेइंग एन इम्पॉर्टेंट रोल. ठीक है, ये एक यूजुअल MCQ है जो आप देखोगे बुक्स में. थर्ड मोड की डेफिनेशन लिखी है रेडिएशन. इट इज अ मोड ऑफ हीट ट्रांसफर in which energy is transferred directly from one place to another place. It is a mode of heat transfer in which energy is transferred directly from one place to another place in the form of radiations. Directly from one place to another place in the form of radiations without heating the intervening medium. Without heating the intervening medium, बीच वाला जो मीडियम है उसको हीट किए बिना. ठीक है, अब जैसे सन से अर्थ तक रेडिएशन में हीट जाती है तो वो बीच में स्पेस को हीटअप नहीं करती है. ठीक है, जिस प्लेस पे पड़ी उसको हीट कर देगी. यू नो दिस इज बिकॉज ऑफ प्रेजेंस ऑफ इंफ्रारेड रेडिएशन इन द सनलाइट. बिकॉज ऑफ इंफ्रारेड कॉम्पोनेंट दिस हैपन्स. ठीक है,